हे गाइस, क्या आपके भी मोबाइल में कॉल आने पर आपको सुनाई नहीं देता है या फिर आपका स्पीकर नहीं बज रहा है? जो आपका स्पीकर होता है ये वाला, ये नहीं बज रहा है, या फिर आप इधर से बोल रहे हैं कॉल उठा के तो आवाज नहीं जा रहा है। अगर कोई भी प्रॉब्लम है आपको तो उसी का सॉल्यूशन मैं इस वीडियो में सिखाने वाला हूँ। देखिए, अगर आपका दो कंडीशन हो सकता है। एक तो हुआ कि आपका मोबाइल में कॉल आया, उसके बाद आप उसको रिसीव किए तो ना ही इधर से आवाज जा रहा है और ना ही उधर से आवाज आ रहा है, यानी कि उधर से अगर आ भी रहा होगा तो इधर से नहीं जा रहा है, या फिर इधर से जा रहा है तो उधर से आवाज नहीं आ रहा होगा। ये कंडीशन हुआ। और दूसरा कंडीशन हुआ कि अगर आपका मोबाइल में फोन आएगा तो आप जो रिंग टोन सेट किए हैं वो बजवे नहीं करता है, नहीं बजता है। ठीक है, तो उसका सॉल्यूशन आपको बताने वाला हूँ। ये दोनों तरीका में आपको क्या करनी है, ये जो आपका वॉल्यूम बटन है, ये जो वॉल्यूम बटन है इस पर आपको क्लिक करनी है। और ये वाला फीचर आप में 3 डॉट वाला आता है तो सही है, नहीं तो दूसरा तरीका बताऊंगा। देखिए, 3 डॉट पर आपको क्लिक करके ये जो वॉल्यूम है जितना भी है इसको सारा को आपको बढ़ा देनी है। अब ये क्या होगा कि कॉल आने पर ये बजेगा। ठीक है, आपका जो रिंगटोन आप सेट किए थे वो बजने लगेगा। उसके बाद दूसरा तरीका है कि अगर आप वॉल्यूम बटन को प्रेस करते हैं तो ये वाला 3 डॉट नहीं आता है, तब आपको सेटिंग्स एप्लीकेशन को ओपन करनी है। उसके बाद यहाँ पे आपको साउंड्स एंड वाइब्रेट पर आपको क्लिक करनी है या वाइब्रेशन पर क्लिक करनी है। उसके बाद देखिए आपके सामने यहाँ पे एक ऑप्शन है वॉल्यूम का, इस पर आपको दबानी है। यहाँ से भी आप सारा वॉल्यूम को फुल कर सकते हैं। उसके बाद कॉल आएगा तो ये ऑटोमेटिक बजना शुरू हो जाएगा। होता क्या है कि कभी कभी आपका मोबाइल में आवाज यहीं से कम हो जाता है, इसीलिए फोन आता है तो आपको सुनाई नहीं देता है। अब देखिए, अगर आप के मोबाइल में कॉल आया, अगर आप वो रिसीव किए तब आपके मोबाइल में आवाज नहीं आ रहा है या फिर आवाज नहीं जा रहा है, तब आपको क्या करनी है, अपने फोन को रीस्टार्ट करनी है। रीस्टार्ट कैसे करनी है, ये जो पावर बटन है इस पर आपको दबाए रखनी है और यहाँ पे आपको 3 ऑप्शन खुल करके आएगा, तो आपको ये रीस्टार्ट वाला ऑप्शन पर दबानी है। तो अब देखिए, हमने रीस्टार्ट करके इसको ओपन कर दिया है। अब यहाँ पासवर्ड डाल दूंगा। उसके बाद ये मोबाइल देखिए अभी ओपन हो रहा है आपके सामने। ठीक है, इससे भी आपका जो आवाज जो आने जाने वाला सिस्टम है वो सही हो जाता है। ठीक है, और दूसरी बात आपको क्या करनी है, अपने मोबाइल में एक बार आपको फ्लाइट मोड लगानी है। उसके बाद आपको फिर से आपको इसको इनेबल कर देनी है। इतना काम आप जब कर देंगे तो आप में अगर कॉल आएगा तो आपको सुनाई देगा, या फिर अगर आपका कॉल आने पर रिंगटोन नहीं बज रहा था तो वो भी बजना शुरू हो